What's up guys? कैसे हो आप सभी लोग? Welcome to Crazy GBN. आज हमारा ब्लॉग बन रहा है, बहुत टाइम के बाद बन रहा है और आज इतना बर्फीला एटमॉस्फेयर है, बहुत ही टेरिफिक स्नो चल रहा है यहाँ का टेम्परेचर है -20 और जो विंड है, जो यहाँ की विंड है वो 58 किलोमीटर पर आवर चल रही है और यहाँ की ह्यूमिडिटी 69 है और बहुत ही ठंडी लग रही है क्योंकि जो यहाँ एक्चुअली उन्होंने ऐसा बुलाया हुआ है कि यहाँ बहुत ही स्नो पड़ने वाला है पूरी रात या सुबह तक ऑलमोस्ट हो जाएगा 12 सेंटीमीटर के आसपास यहाँ का स्नो पड़ने वाला है और यहाँ की विजिबिलिटी जो है वो बहुत ही टेरिफिक है। आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट 3 किलोमीटर विजिबिलिटी है और यहाँ का रोड भी सामने से नहीं दिख रहा है और विंड भी बहुत है, बहुत ठंडी भी लग रही है हमको, बहुत ठंडी लग रही है। आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ अब रोड जो अभी दिख रहा है वो देखिए आप। ठंडी तो गाइस यहाँ ठंडी बहुत है, लेकिन हमने जैकेट्स ऐसे पहने हैं कि हमको इतनी ज़्यादा ठंडी नहीं लग रही है। गाइस ये बहुत ही विंडी चल रहा है, उसकी वजह से यहाँ की गवर्नमेंट भी बहुत ही तरह से रेडी है। मैं ये बताना चाहता हूँ कि देखिए कल सुबह तक 12 इंच होने वाला है, तो ये इन लोगों का स्पेशल है। ये रोड पर इसको चलाते हैं, रोड पर इसको चलाते हैं, तो ये पूरा जो हार्ड स्नो होता है वो निकल जाता है यहाँ से और जो अंदर की साइड होता है वो कितना भी टेम्परेचर हो उसको प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि अंदर हीटर हमेशा चलता ही रहता है। और इसके टायर देखो, टायर प्लीज, टायर दिख रहे हैं, टायर की साइज देखो, बहुत ही बड़ा टायर है। और ये ये स्मॉल व्हीकल्स है, ये ऐसा व्हीकल्स है कि छोटे छोटे जगह से, छोटी छोटी गलियों से ये निकल के जाते हैं और कोई दिक्कत आती नहीं है। और ये लोग कंटिन्यूस वर्क अपना कल सुबह से शुरू कर देंगे क्योंकि ये जो स्नो है वो बहुत ही इस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा थंडर आ चुका है, ब्लिज़र्ड आ चुका है, बहुत ही टेरिफिक। देख सकते हो यहाँ की ठंडी बहुत है और स्नो कंटिन्यूस चालू है, तो आप मेरी कैप को भी देख सकते हैं, पूरी वाइट हो चुकी है और मेरी स्किन जो है वो भी थोड़ी सी प्रॉब्लम कर रही है। मेरे को जाना पड़ेगा। तो भाई इस ब्लॉग को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय, सी या।